गाइस अगर हम टेस्ला कार के पीछे एरोप्लेन वाले जेट इंजन लगा दे तो क्या होगा, आइए जानते इस वीडियो में। वह परसेप्शन यूट्यूबर ने ये टेस्ट किया और उन्होंने उसके लिए टेस्ला कार के पीछे 3 जेट इंजन लगा दिए। और जब फाइनली जेट इंजन वाले इस टेस्ला कार के मॉडल को रोड पे टेस्ट किया गया तो उसकी हाईएस्ट स्पीड 61 मील प्रति आवर थी, जो 98 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड थी। तो देखा आपने कि एक टेस्ला कार के पीछे जेट इंजन लगा दे तो कार कितनी स्पीड हो जाती है। गाइस जैसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।